बिस्मिल्ह रह्मान रुरहीम असलाम अलेकूम मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों मैं हूँ अक्सा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल लन्विदक साइस्क्री जिल से दुआ है के लातला आपको हलाल कुशादा और सारी ज़कता फरमाएं आमीन जी वीवर्स जैसे आपको पता है के नमजान में और तरफ पकोड़े पकोड़े हुए पढ़ते हैं जाने के अफ़तारी का मज़ा नहीं आता पकोड़े का बगार कुछ अधूरा अधूरा नामुकमल सा लगता है जिया कि खौली खौली जो लगता है जानि पकोड़े आदेन तो अलू के पकड़े लेकिन हम थोड़ा कद्दूकष करके यानि थोड़ी डिफ्रेंस सटाय से बनाएंगे तो चलते हैं अपने यम्मी से क्रण्ची स्लाइसस बुकड़ा के रैस्पी के तरह जी वीवर्ज क्रण्ची स्लाइसस पकड़ा के लिए कुछ मसाले ली है जिसमें अपना त्रुमेटियक पौडर औरक तूडी साल उडूप होगए छोड़ा है वारी एक तौडी सी मेति लिये जिसको मेने भारी कार्टिया खुछाए या तौडी से नुझवार शुछिक अपने लिगा ने बीया है? पादिते सारे चंगी तरह करके आप भी तुस्य सारे मसालें जी कटे करके रखो ते पालोई दे वीचे अनौल यसी अपने सबस मुचा पादिया चोप की तिया हुआ या असी अपनी मेथी पादिती जैने उसी पीस के रखिया सगा अब हमने इसमें वन टेबल स्पून मेदा एड़ किया है और तेबल स्पून इसमें बेसन एड़ किया है जयाने कि आपने तेन अधान पानी चत्राशी लाइन मिक्स रासये देखिएए वीवेस आप इस तरह से करके, यसको हलका हलका सा डालते जाये हैं… अगर आप स्पून guilty अछा से करिए सपून से इदिली आड़ कर सकते हैं… वीवेस आपने लिफेस को थोड़ा सा पतला पतला करके & तो 그럼 से बखेर के देड करना हैं.. कि थोड़ा जानों हला के फिला दो ना हो तो मड़ा मड़ा या जी वीवर्स हमने जालु के दुकश की है वह बहुत बारीक है अगर आप इसको तेज आंच पर फ्राई करेंगे साड़े साड़ पून के सौवा हो जाना सड़ेवे पकोड़े देखे इसलिए वीवर्स अपनी मज़े मज़े के फराई हो रहा है एक मारी हो गई मज़े मज़े की कमाल की लग रही है हमारे क्रेंची करंशी स्लाइस स्यौ्डाई हो पूर आपने बहुत जादा डार कला कि नहीं को मता मता रखना वीवर्स अब हम चलते हैं इसको गानिश करने की तरफ यानि कि थोनों दुखाने होने से यह दी फाइनल लुक आजो फे आद देखो कि कमाल दे मज़े मज़े दे हमारे करंची स्लाइस पकोड़ा बनके रेडी हुए है वीवर्स जी वीवर्स इदिए गाले गाल मुक दी मकावते तुस्से भी ट्राइ करो यह मज़े मज़े के थोड़े डिफरेंस स्टाइल में है तो आलू के लेकिन है बहुत टेस्टी और करंची करंची यमी यमी स्लाइस पकोड़ा जी वीवर्स कैसी लगी रैस्पी कमिट करके किया करें खुश रहें आबाद रहें दो में याद रखेगा अला हफीज